सो हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू अनदर वीडियो। तो जैसे कि अभी सुबह मॉर्निंग 8 बज रहा है, तो आइए आप लोगों को मिलाते हैं हम न्यू फ्रेंड से, मतलब नया साथी से। और साथी आप लोगों को दिखाते को क्या है, देखिएगा तो बहुत मजा आएगा। देख सकते हैं, देखिए कितना है, 1 2 3 4। इसका नाम है टोनू मोनू तीनू पूनू, जो भी रख सकते हैं आप। कमेंट में बताइए इसका नाम क्या रखेंगे। बाकी बहुत प्यारा, देख सकते हैं। अब इसको क्या बोलते हैं आप लोग कमेंट में जरूर बताएं। यहाँ गाँव का भाषा हम लोग इसको पाण बोलते हैं, और आप लोग क्या क्या बोलते हैं आप लोग कमेंट में जरूर बताएं। देख सकते हैं बहुत बहुत प्यारा है। अरे वो उलट गया, देख सकते हैं।